तो हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय अनदर ब्लॉग। आज हम जा रहे हैं बाइक का सर्विस सेंटर, सुजुकी का। मेरा दोस्त मेरे इधर रहता है, तो उसके बाइक सर्विस सेंटर में है, तो सुजुकी का। तो उधर जाएंगे, बाइक उठाएंगे, और फिर बाद में मेरा बाइक का पीयूसी भी ख़त्म हो गया, तो हम लोग पीयूसी भरवाएंगे, करवाएंगे। ठीक है गाइस, तो चलो जाते हैं। जा रहे हैं बाइक के शोरूम में, सर्विस सेंटर सुजुकी का। ये हमारा दोस्त का गाड़ी लेने के लिए। ये देखो कितना ट्रैफिक से, कितने खड्डे भी है देखो। रास्ते में खड्डे नहीं, खड्डों में रास्ते। ये वाला सीन है यहाँ पे। बारिश के टाइम में मालूम पड़ता है। बारिशों के टाइम में मालूम पड़ता है हमारा देश कितना प्रगति कर रहा है। रास्ते क्या कह रहे हैं, आपको कैसा लग रहा है गाड़ी चला के? अच्छा रास्ता अपने हाँ, अच्छा रास्ता में क्या अपना क्या बोलते हैं, सीजर राइड करके आ गए। तो गाइस इतना अच्छा राइड वाला रास्ता अपने पास। हम लोग रास्ते में चलते ही आ रहे हैं, पर सर्विस सेंटर ही नहीं आ रहा है इसका। इधर क्या होगा? हो गया भाई, हम लोग सर्विस सेंटर पहुंच ही गए गाइस। ये देखो, अभी गाड़ी मिल चुका है अन्ना को। अब हम जाएंगे घर की तरफ। अभी गाड़ी मैं चलाऊंगा मेरी।